प्रदेश में कोरोना संक्रमण रोकने और मरीजों को समय पर इलाज देने के लिए सरकार लगातार प्रयासरत है। चिकित्सा विभाग की ओर से पूरे राजस्थान में खांसी, जुकाम, बुखार के मरीजों को स्क्रीनिंग का कार्य किया जा रहा है, जिन्हें घर बैठे दवाई पहुंचाई जाएगी। जयपुर जिला कलेक्टर के निर्देशों के बाद जिले में घर घर जाकर स्क्रीनिंग के साथ ही घर बैठे दवाइयां पहुंचाने का काम शुरू हो चुका है। चिकित्सा विभाग की टीम कोरोना किट तैयार कर रही है। इसको लेकर मुख्य चिकित्सा अधिकारी डॉक्टर नरोत्तम शर्मा ने बताया कि जिला प्रशासन और पुलिस के सहयोग से घर घर सर्वे कर मरीजों की जांच की जाएगी। इस दौरान किसी में लक्षण पाए जाते हैं तो उन्हें मेडिकल किट उपलब्ध कराई जाएंगी। लोगों को अवेयर करने के लिए, लोगों के अंदर भय निकालने के लिए हम सभी जगह जिला प्रशासन की सहायता से, पुलिस प्रशासन की सहायता से मेडिकल टीम साथ में मिलकर और कैंपेन चलाने जा रही है, जिसके अंदर हम घर घर और सर्वे करके हमारी नर्सिंग स्टाफ साथ में होगा, जिला प्रशासन की टीम साथ में होगी, पुलिस के लोग साथ में होंगे। घर घर जाकर लोगों को जो ILA पेशेंट की पहचान की जाएगी, वो दवाई वितरित की जाएगी। आवश्यकता पड़ने पर उनको अस्पताल भेजा जाएगा, जहाँ पर उनको उनकी जांच की जाएगी, उनकी दवाई उपलब्ध कराई जाएगी। एक बड़ा कैंपेन चलाने जा रहे हैं। लगभग 2000 लोगों में जिला प्रशासन की तरफ प्राप्त हुए हैं। साथ मेडिकल टीम का साथ में काम करेगी। सुरक्षा के तौर पर पुलिस प्रशासन साथ रहेगा। हम कोशिश करेंगे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को हम दवाइयाँ ILA पेशेंट को दवाइयाँ पहुँचा सकें।